के अपा एक नारंगी उतारी एक नारंगू छोड़ो ले लिया एक तो, और थोड़ी सी चाय पत्ती और नमक पानी में उकाल लिया अच्छी तरिया। वो पानी थोड़ा सो बिंगो रस निकल गयो और वो छान गए और पानी पी लिया। कितनी भी तकड़ी अपने बड़गम जमीड़ी हुए, कितो भी खांसी आती हुए का सांस दौरो आंतो हुए, तो वो 2-3 बार ले लियो। अपन एक दौरो तो सी क्योंकि वो गिर सी निकल सी अड़ंगो तो साफ हो जाएगी नलकी। और दवाई आप ले लिया तो सही को नहीं है, तो भी वहाँ अपने जरूर है ओ जरूर में गर्दो जम जे नहीं गर्दो निकल जाए गर्दा खांसी है, तो इंगो में जरूर उपाय करके देखगी और फिर थाने बताइयो। जरूर उपाय करियो और सुनियो सीखियो और जरूर थे उपाय करियो और पानी पियो और थारी खांसी को रोग मिटाइयो। राम राम है सारियन।